अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको लच्छा पराठा बनाना सिखा रही हूँ। सबसे पहले हम इसकी डो बनाएंगे। उसके लिए मैंने ये देखें होल व्हीट आटा लिया है, ठीक है। ऑल पर्पस फ्लावर यानी मैदा, बटर 2 टेबलस्पून लिया। आप घी भी ले सकते हैं, ऑयल भी ले सकते हैं, आपकी चॉइस पे है। सॉल्ट है, ये मैंने 1 टीस्पून लिया है। और शुगर है, चीनी 1 टीस्पून, एग अंडा 1 और मिल्क मैंने लिया है। तो हम मिल्क के साथ इसको गूंदेंगे, ठीक है। मैंने एक बाउल लिया, इसमें आटा डाला है, होल व्हीट आटा, ऑल पर्पस फ्लावर यानी मैदा, शुगर, चीनी 1 टीस्पून, सॉल्ट है 1 टीस्पून। ये ड्राई स्पाइस जितने भी चीज़ें हैं, इंग्रेडिएंट्स हैं, इनको आप मिक्स कर लें अच्छे से। अब मैं इसमें बटर डालूंगी। मैंने उनको मिक्स कर लिया अच्छे से। अब मैं बटर डालूंगी और 1 एग। इसको मिक्स कर लेंगे। डालूंगी दूध डाला मैंने। हम जैसे आटा गूंदते हैं, इसको ज़रा हार्ड बनाना है, सॉफ्ट नहीं रखना। ऐसे इसका आटा गूंद लें। ये देखिए मेरी डो रेडी है। इसको मैं कवर करके रख दूंगी 10 से 15 मिनट्स के लिए। फिर उसके बाद हम इसके पेड़े बनाएंगे। 15 मिनट्स हो गए। अब हम इनको पेड़ों की शेप दे देंगे। अब हम एक पेड़ा लेंगे, तो यहाँ पे ऑयल, बटर या आपने घी जो भी यूज़ करना है वो लगा लें। मैंने बटर लिया। फिर अब मैं इसको रोल कर लूँगी। ये देखिए मैं इसको रोल कर रही हूँ। आप इसको जिस भी मर्ज़ी शेप का रोल करें, लेकिन ये देखिए कि बिल्कुल बारीक सी होनी चाहिए लेयर ना पराठे की, थिन होना चाहिए बहुत ज़्यादा। ये देखिए मैंने इसको थिन कर लिया। अब मैं इसके ऊपर बटर लगाऊंगी। अब हम इसको बारीक बारीक स्ट्रिप्स में काट लेंगे। जितनी बारीक होंगी उतनी लेयर्स बनेगी, इसलिए आप कोशिश करें जितनी बारीक हो सकती हैं इनको बारीक शेप स्ट्रिप्स काटें इनकी। ये देखिए मैंने इसकी स्ट्रिप्स बना ली हैं बारीक बारीक से। अब मैं इसको जेंटली कलेक्ट करूँगी सबको। ये देखिए मैंने इनको कलेक्ट कर लिया। इसे थोड़ा सा स्ट्रेच करें, फिर उसके ऊपर मैं बटर लगाऊंगी। फिर हम इसको ऐसे जलेबी की तरह अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे, ठीक है, ऐसे। ये देखिए, और ये वाला कॉर्नर हम इसका ऊपर की तरफ लेके जाएंगे। ये देखिए एक पेड़ा तो मेरा रेडी है। मैंने दूसरी रोटी बेल ली है, इसको भी मैंने थिन सा कर लिया। और इसके ऊपर मैं पहले बटर लगाऊंगी। बटर लगा लिया मैंने। मैं इसको पकड़ूंगी। ये देखिए सबसे जो नीचे वाला है उसको हम ऐसे लेयर्स बनाते जाएंगे। ऐसे जितनी बारीक लेयर्स बनाएंगे उतनी ही अच्छी बनेगी पराठा। अगर आपको उधर से मुश्किल लग रहा है, मैं आपको बताती हूँ। ऐसे, फिर इसको उठाएं ऐसे, फिर इधर से उठाएं ऐसे। ये देखिए, फिर इधर से उठाएं ऐसे,
ऐसे ऐसे, ये देखें 1 2 3 4 5 6 7, ठीक है। अब हम इसको ऐसे कर लेंगे, फिर मैं बटर लगाऊंगी, फिर मैं इसको ऐसे फोल्ड करती जाऊंगी, ठीक है। ये देखें ऐसे, ये देखिए जैसे रोज़ होता है ना वैसे बन जाता है फ्लावर की तरह। इसको हम नीचे की तरफ कर लेंगे या ऊपर की तरफ, जैसे आपका दिल करता है। ये देखें, ये देखें थर्ड वाली रोटी बन गई है। इसको भी वैसे ही ऑयल लगाऊंगी, और सॉरी बटर लगाऊंगी। ये देखें, तो मैं कटर लूँगी, सिर्फ इसको इतना कट करना है, ठीक है। फिर इसको ऐसे ऐसे रोल करते जाएं। ये देखें, ये देखें, ये देखें। फिर इसको नीचे से ऐसे, ये देखें ऐसे बना लें, ठीक है। ये देखिए 4 वाली रोटी भी रेडी है। इस पे भी मैं बटर लगा लूँगी। फिर मैं इसको ऐसे ऐसे रोल करती जाऊँगी। रोल करके ऐसे मैं इसको स्ट्रेच करूँगी। जितना आप कर सकते हैं आप इसको करें। फिर ऊपर बटर लगाएंगे। फिर ये देखें ऐसे इसको थोड़ा सा ट्विस्ट करें और अपने हाथ के ऊपर ऐसे करें। फिर इसको ट्विस्ट करें, ये देखें हैंड के ऊपर ऐसे करें। फिर ट्विस्ट करें, फिर हैंड के ऊपर करें, फिर ट्विस्ट। ये देखें ऐसे, ये देखें, ये देखें, ठीक है। अब इनको 10 मिनट्स के लिए रेस्ट पे रख दें पेड़ों को। फिर उसके बाद हम पराठे बनाने शुरू करते हैं। ये देखें 15 मिनट्स हो गए। दोबारा फिर थोड़ा सा ऑयल लगाऊंगी। मैं इसको रोल नहीं करूँगी, ठीक है। मैं इसको ऐसे से राउंड शेप में प्रेस करूँगी, क्योंकि जब आप रोल करते हैं तो इसकी लेयर्स ख़राब हो जाती हैं। फिर वो बाहर नहीं, लेयर्स अलग अलग नहीं होती। ये देखिए अब कितनी प्यारी लेयर्स लग रही है ना इसकी। ये देखिए मैंने कर लिया। अब मैं तवे को गर्म होने के लिए रखूँगी। ये देखिए तवा मैंने गर्म होने के लिए रख दिया। अब मैं नीचे पहले थोड़ा सा बटर लगाऊंगी। ये देखिए अब मैं ये पराठा तवे के ऊपर डाल देती हूँ। देखिए अब मैं इसकी दूसरी साइड जो ऊपर थी उस पर भी बटर लगा देती हूँ और फिर मैं इसकी साइड चेंज कर दूँगी। देखिए मेरा ये वाला पराठा रेडी है। आप इसकी लेयर्स देख सकते हैं, ठीक है। मैं इसको प्लेट में निकाल लेती हूँ। ये देखिए मेरे पराठे रेडी है। आप इनको ट्राई कीजिएगा और मुझे बताइएगा कैसे लगे हैं। तो अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, मेरी वीडियोस को लाइक कीजिएगा और मुझे अपनी दुआ में याद रखिएगा। ओके जी, अल्लाह हाफिज़।